तबीयत ठीक नहीं है? हम्म? कैसे तबीयत लग रहा है? बताओ ना। ए, कैसे तबीयत लग रहा है? नहीं तबीयत ठीक लग। हेलो गाइज, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग्स। बोलो। तो गाइज आज ये नहीं बोल रही है, नहीं तो ये भी साथ में बोलती है आज। तो गाइज इसका तबीयत खराब हो गया है। इसका कल से तबीयत पूरा खराब है और रात में पूरा 2 बजे उठकर परेशान की है। पूरा रात में पूरा खोखी है, सर्दी है, बुखार है पूरा। इसको तबीयत खराब हो गया। कैसे हो गया? दही खा लिए ज्यादा। तो तुमको दही कौन कहा था ज्यादा खाने? हमको दही अच्छा लगता है। तो दही ज्यादा क्यों खाई? अच्छा लगता तब खा लिए। हमको क्या पता कि सर्दी खांसी हो जाएगा। दही बिना पूछे ज्यादा क्यों खाई? मारेंगे, मुंह फुला देंगे। ज्यादा दही क्या खाई? हमको अच्छा लगता है दही। तुम ज्यादा क्यों दही खाई बताओ पहले। क्या रहा ऐसे? दही ज्यादा खा लेती है, बाद में परेशान करती है दूसरों को। इसको ले जाकर के अभी सुई हम दिलवाएंगे, इंजेक्शन, सर्दी बुखार वाला इंजेक्शन। जब पड़ेगा तब समझ में आएगा। इंजेक्शन नहीं, सुइया से डर लगता है हमको। नहीं सुइया नहीं, दवाई खाएंगे। सुइया नहीं। दवाई से ठीक नहीं होगा तब? दवाई तो खा रही हो, दवाई से ठीक नहीं हो रहा। नहीं खाएंगे बेबी, सुइया नहीं बेबी, दवाई खाएंगे। दवाई से नहीं ठीक होगा, सुइया लेना पड़ेगा। नहीं बेबी नहीं, सुइया लेना पड़ेगा, दवाई से नहीं ठीक होगा। नहीं नहीं, सुइया से डर लगता है। नहीं डर लगेगा सुइया से ना। सुइया हम दे देंगे तुमको। नहीं, हम दे देंगे। आप डॉक्टर थोड़ी ना हो। हम डॉक्टर हैं। नहीं, हाँ, हम सुई दे देंगे। हम लेकर के आते हैं सुई, नहीं नहीं नहीं, सर्दी बुखार वाला और खोखी वाला। उसके बाद में तुमको सुई दिलवा देंगे, ठीक। तो भाई इसको कल नहीं परसों से तबीयत खराब है, लेकिन इसका कल 2 बजे रात में पूरा एकदम तंग करने लगी, पूरा एकदम बुखार टाइप का हो गया इसको। तो कल रात में ही दवाई ला करके दिया है। बहुत ज़्यादा तबीयत खराब होगा ये रात से ही, ठीक है। दवाई खाई तो ठीक लग रहा है तब यार। बहुत काम करती है अकेले, बहुत थकी रहती है, बहुत काम करना पड़ता है। आप खाना बना दीजिएगा ना। हम मारेंगे कि खाना हम बनाएंगे तब तो। तबीयत ठीक नहीं मेरा, तो आप खाना नहीं बना सकते हो। नहीं, हम किससे बनाएंगे खाना? खाना तुम ना बनाएंगे। हमको भी खांसी जैसा लग रहा है। आज चलो दिखवा देंगे, चलो दिखवा देते हैं डॉक्टर के यहाँ। दिखवाते हैं, चलो दिखवा देते। चलो डॉक्टर के यहाँ दिखवा देते हैं जा करके, और तबीयत भी तुम्हारा ठीक हो जाएगा, है ना। चलो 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 डॉक्टर के यहाँ दिखवा, ठीक। तबीयत तुम्हारा ठीक हो जाएगा तो फिर हम दोनों अच्छा ब्लॉग्स बनाएंगे। हाँ, तुम्हारा तबीयत ठीक हो जाएगा तो पहले पब्लिक को बता देते हैं कि तुम्हारा तबीयत खराब है, तो ब्लॉग्स आने में लेट भी हो सकता है। अब तुमको आज दिखवा देंगे, सुई पड़ जाएगा तो तुम्हारा तबीयत भी ठीक हो जाएगा, ठीक। कैसे तबीयत लग, कैसे तबीयत है? कैसे लग रहा है तबीयत? बताओ ना। तबीयत ठीक नहीं है? कैसे तबीयत लग रहा है?
बताओ ना। ए, कैसे तबीयत लग रहा? नहीं तबीयत ठीक लग रहा। सर गाइस काफी ज्यादा तबीयत खराब हो चुका है। चलो दिखवा देते हैं, चलो ना। हम्म हम्म चलो दिखवा देते हैं, चलो दिखवा देते हैं, चलो दिखा देंगे डॉक्टर के यहाँ। मैं भी आओ बोल एक बार बोल लो, तबीयत को बोल लो कि तबीयत बहुत ज्यादा खराब है। बोल दो, बोल दो तो, बोल दो ना। अच्छा चलो, अब सोएगा। सोएगी? हाँ। नहीं सोना अभी, तबीयत खराब हो जाएगा। चलो दिखवा देता हूँ, उठो। सोएगा, बंद कर दीजिए। तो गाइस